फ्रेंड्स, मैं जूनी फ्लावर स्मॉल गार्डन। तो आज मैं मेरे मामू मतलब मेरे मम्मी के मामू के घर में आए थे और वहाँ पर कितने सारे मैरीगोल्ड के फ्लावर खिल गए थे। देखिए, ये देखिए, ये है ऑरेंज मैरीगोल्ड और ये है येलो मैरीगोल्ड। कितने सुंदर सुंदर लग रहे हैं। फिर मेरा ये वीडियो फ्रेंड्स, मेरा अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना।